अगर आपके पास Xiaomi या Redmi का कोई सा फ़ोन है जिसमें MIUI 14 है, उसका कोई न्यू अपडेट वर्जन है, तो उसके अंदर जब भी आप किसी से कॉल करते हो, तो ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड की आवाज़ काफ़ी सुनाई देती है। यानी कि जो भी आवाज़ शोरगुल होता है, वो सारा सुनाई देने लगता है। तो उसको आप कैसे बंद कर सकते हो? उसको बंद करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा डायलर पे। यहाँ पे आपको दिख जाता है 3 डॉट, इस पे आपको टैप करके सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाएँगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको दिख जाता है एक्सेसिबिलिटी, इस पे आपको टैप कर लेना है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा नॉइज़ रिड्यूशन। अगर ये आपका बंद होगा तो आप इसको ऑन कर लीजिएगा। जो भी आपके बैकग्राउंड के शोर शराबा वाली जो भी चीज़ें होती हैं वो आपका बंद हो जाएगा। बैक करके आप वापस से चले जाना है, और जिससे भी आप कॉल करके बात करेंगे, ऑटोमेटिकली आपके जो भी बैकग्राउंड का वॉइस होगी वो सारा क्लियर हो जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।